आपको देखा ना ऑयल निकला हाँ उसमें, उसमें निकला फिल्टर में। और सर्विस वगैरह कैसा मिला आपको? वेलकम टू सुदन सीएनजी। डिजायर गाड़ी आई है 2020 की। ये आपको मैं बताना चाहता हूँ, ये गाड़ी है ना सिर्फ फुल बाटले पे 40 किलोमीटर चल रही है। और अब इसका हमने चेक किया तो पूरा स्कैन में किया गाड़ी, और इसका अभी हम लोग देख सकते हैं, ये खोल रहे फिल्टर। फिल्टर के लिए पूरा किट वगैरह सब उतारना पड़ रहा है, बैटरी एसीएम वगैरह सब निकाल दिया। अब खोल रहे, और खोलने के बाद आपको बताएंगे गाड़ी का काम कैसा हुआ। और हमारे पास ईटीओस गाड़ी आई है, आप देख सकते हैं। ये गाड़ी में एक प्रॉब्लम आ रहा है, इसका ईसीएम का प्रॉब्लम है, इसका इस वायरिंग पूरा चेंज होएगा। एईवी का ओरिजिनल डालेंगे हम लोग, आप देख सकते हैं। ऐसा ही हम लोग काम करते हैं, और हमारे पास कस्टमर ने भेजा है, बदलापुर से गाड़ी आई है। ऐसा ही हम लोग सारा काम करा के देते और वो डिज़ायर का बताएंगे काम कैसा हुआ है, और सर अपना कस्टमर भैया का रिव्यू भी लेंगे हमारा काम कैसा है। आप हमारे साथ बने रहे, थैंक यू। देख सकते हैं ये इसका पूरा ऑयल निकला है, ये फिल्टर पूरा ख़राब हो चुका है चौकअप, इसका न्यू फिल्टर डाल रहे, पूरा इसको क्लीन किया हमने अभी, देख सकते हैं। ये डिज़ायर का है 2020 की, इसका पूरा ऑयल गिरा है नीचे, आप देख सकते हैं जितना भी है पूरा ऑयल है। और अभी ये पूरा नया लग जाएगा, ये नया लगाने के बाद कस्टमर भैया का रिव्यू लेंगे काम कैसा हुआ है, देख सकते हैं। गाइस इसका अभी हमने फिल्टर डाल दिया, अभी ये किट पूरा फिटिंग हो रहा है, पाइप वगैरह सब लगा दिए, और इसका ईसीएम वगैरह पूरा निकाला था, पूरा निकाल के इसका फिल्टर डालना पड़ा, बहुत मुश्किल का काम था। ऐसा नहीं है कि हम लोग करेंगे कुछ और, कस्टमर को सामने सामने बताया था कि इसमें पूरा ऑयल आया हुआ है, तो ये सब करना पड़ेगा। कस्टमर भैया ने बोला करवा दीजिए, हो जाएगा, कोई वांधा नहीं, जो भी आप अपने एंड से। हमने इसका पूरा कैलिब्रेशन वगैरह सब चेक कर लिया, किधर से कुछ इशू नहीं आ रहा है, लीकेज वगैरह भी पूरा चेक किया, सब बराबर है। अब खाली इनका ये ऑयल निकालने के बाद पूरा चेक कर लेंगे। आप हमारे साथ देख सकते हैं, हम लोग ऐसा ही काम करते हैं। कोई भी गाड़ी आप लेके आपको करके मिलेगा सुदन सीएनजी में, मेरा थाने घोड़बंदर रोड, आनंद नगर डी मार्ट के बैक साइड में है, और हावड़े सिटी रोड पे है। तो जिस किसी भी भाई को लोकेशन नहीं मिलता, आप मेरे को कांटेक्ट करें, मेरा 8169861081 नंबर मोबाइल नंबर है, मेरे को कॉल कर सकते हैं। देख सकते हैं एकदम प्रॉब्लम कर दी है किट, और पूरा पाइप वगैरह लगा दिया, अभी एसीएम वगैरह लगाने के बाद इसका सकते हैं। गाइस ये गाड़ी का भी पूरा फिट कर दिया हमने एकदम प्रॉपरली, सब लगा दिया। गाड़ी स्टार्ट करना चाहिए। इसका पूरा स्कैन वगैरह चेक किया, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, एकदम प्रॉपर चल रहा है। और ये इनका 2,17,000 कुछ चल चुका है, 18,000 मतलब। भैया नमस्कार। नमस्कार। आप मेरे को बताओ, आपके पास हमारे पास काम कैसा हुआ? काम तो बढ़िया हुआ, एक मिनट। सर्विस वगैरह अच्छा मिला। और आप मेरे पास कैसे आए? हमें किसी ने बताया था, हाँ ये गणेश भाई करके हाँ। यहाँ पे मिलती है करके, तो हम लोग आपको ढूंढते ढूंढते आए, और लेकिन आपको देखा ना ऑयल कितना नहीं सारा नहीं निकला, निकला नहीं। एकदम प्रॉपर काम किया। एकदम सर हमारा सर्विस वगैरह कैसा है? एकदम 5 स्टार समझो। थैंक यू सर। आपका देखो मैंने रिकैलिब्रेशन वगैरह सब कर दिया, हाँ, लीकेज चेक कर, उसमें इंजन चेक लाइट भी आ रहा था। चेक लाइट आ रहा था, अभी वो चेक लाइट नहीं आ रहा, वो हटा दिया। और वायरिंग वगैरह भी सब बराबर है। दूसरी चीज आपका ना, मैं लीकेज चेक कर लेता हूँ क्योंकि अभी वो खोला था। और बाकी आपको सर्विस वगैरह में कुछ लगा के काम वगैरह बराबर नहीं है कुछ? नहीं, बढ़िया बढ़िया लगा, सब एकदम प्रॉपर एकदम ना? बढ़िया। थैंक यू सर। गाइस हम लोग ऐसा ही काम करते हैं, कोई भी गाड़ी आप लोग को लेके आओ, आपको करके मिलेगा। मेरा सुदन सीएनजी करके थाने घोड़बंदर रोड, आनंद नगर डी मार्ट के इधर है। तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, अपने छोटे भाई को सपोर्ट करें। थैंक यू।